આવતીકાલે લોકસભાની ચૂંટણી અનુલક્ષીને કલેક્ટર શ્રી દ્વારા અને પોલીસ અધિક્ષક શ્રી દ્વારા પ્રેસ કોન્ફરન્સ યોજી આયોજન અને વ્યવસ્થા અંગે જાણકારી આપવામાં આવી ભાવનગર બોટાદ લોકસભા બેઠક નંબર 15 થતાં ઘндуકા લોકસભા બેઠક પર આવતીકાલે ચૂંટણી યોજવાની છે ત્યારે બોટાદ જિલ્લાના 4 તાલુકામાં બે લોકસભા બેઠક આવે છે ત્યારે આ બંને લોકસભા બેઠક પર ચૂંટણીનું આયોજન અંગે પ્રાથમિક સુવિધા તેમજ પોલિંગ બૂથમાં વહીવટી સુવિધા અંગેની જાણકારી બોટાદ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રી ડોક્ટર જીનસી રોય દ્વારા આપવામાં આવી હતી अधुप्रांत सुमणी ने अनुलक्षी ने पुलिस बंदोबस्त आंगे जिला पुलिस अधीक्षक किशोर बलोलिया द्वारा जानकारी आपवामा आई थी मई के रोज यानी कल आप सब जैसे जानते हैं लोकसभा इलेक्शन होंगे और इस बार तंत्र के तरफ से सारी तैयारियां हैं आप सबको वोटिंग स्टेशन पर यानि पोलिंग स्टेशन पर आप सब को करने के लिए इस बार हमारा फाइव नाइन्टी मतदान मतकोच है और उसमें से हमारा पीएसएल यानी यानि पोलिंग स्टेशन लोकेशन 348 है और साथ में हमारे कुल मतदार पाँच लाख के ऊपर है और आप सबके लिए हम जानते हैं कि इस बार गर्मी के माहौल है और आप सबके लिए वोटिंग स्टेशन पर सारे सुविधाएं मिलेंगे पोलिंग स्टेशन पर छाया की व्यवस्था है पीने का पानी का भी व्यवस्था है और जो बच्चे के साथ वोटिंग करने के लिए आएंगे वहाँ पर हमने कराड़ी भी रखवाया है इस बार हमने काफ़ी तीन बेस्ड पोलिंग स्टेशन भी हमने बनाया है जिसके हिसाब से आपको विलेज ऑलमोस्ट दस मिलेंगे पी कम्युनिटी का बूथ एक है और साथ में चार अर्थबूत मिलेंगे जो हम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कोऑर्डिनेशन से हम बनवा रहा है उसमें से एक आपको सबसे यूनिक फॉरेस्ट यानी अर्थ बूथ के हिसाब से आपको मिलेंगे साथ में महिला संचालित फोटीन बूथ्स है और पी, आ, जो पी संचालित भी आपको बूथ मिलेंगे वहां पर आपको सारे वॉलेंटियर्स मिलेंगे जो आपको असिस्ट कर देंगे और आपको आ, सारे सुविधा से और बाकी सारे फैसिलिटीज प्रोवाइड कर दिए जाएंगे जहाँ जिससे हिसाब से आपको आ, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा हम ने इसके पहले पूर्व तैयारी के हिसाब से आ, मेरे वहीवटी तंत्र से सारे अधिकारियों ने से ने भी पोलिंग स्टेशन का काफ़ी विजिट लिया है और हमें पता है कि वहाँ पर अशोर मिनिमम फैसिलिटीज यानी जो एम एफ बोलते हैं वहाँ पर पूरी तरह से तैयार है साथ में हमारा मॉडल बूथ भी दो है एक एक ए में और उस हिसाब से भी हम पूरी तैयारी वहाँ पर अभी चालू है आज शाम तक शायद काफ़ी टीम बेस्ड पोलिंग स्टेशन का तैयारी भी हो जाएंगे और अभी भी चालू है you <laughs> और मुझे ये भी बताने में खुशी है कि इस बार हम काफ़ी स्वीप एक्टिविटीज़ और टर्न आउट इम्प्लीमेंटेशन प्लान के दरमियान भी हमने काफ़ी एक्टिविटीज़ किया है टर्न आउट इम्प्लीमेंटेशन प्लान में खास कर कर बात करिए तो रन फॉर वोड या और रंगोली से डिजाइन फ्लैश मोब प्लेज ये सभी काफ़ी जगह पर जाहिर विस्तार में हमने किया है स्वीप एक्टिविटी के दरमियान इस बार पहली वक्त हमने एक रोबोट को भी लेकर सारे जगह पर यानी रेलवे स्टेशन बस स्टॉप्स और जाहिर जगह पर हमने रखवा कर अपील भी किया है सारे लोगों को मतदान करने में और इस बार पुलिस डिप्लॉयमेंट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और हमें आर ध्यान पर कोई ऐसा इशू नहीं है जिससे फ्री एंड फेयर इलेक्शन ना हो सके इसलिए आप बोटाद वासियों का हम सब आमंत्रण देते हैं कि आप मोटी संख्या में आकर कल मतदान करें और इस लोकशाही के प्रोग्राम में आप मोटी संख्या में भाग लें આવતીકાલે લોકસભા ઇલેક્શન અનુસંધાને બોટાદ જિલ્લામાં તમામ પોલિંગ બૂથ ઉપર બોટાદ જિલ્લા પોલીસ દ્વારા કુલ પાંચસો પોલીસ અને છસો બોતેર હોમગાર્ડ જીઆરડી તેમજ સીઆરપીએફ અને એસઆરપી દ્વારા જરૂરી પોલીસ બંદોબસ્ત ફાળવવામાં આવનાર છે આવનારું ઇલેક્શન ન્યાયપૂર્ણ શાંતિપૂર્ણ રીતે યોજાય એ માટે જિલ્લા પોલીસ દ્વારા અત્યાર સુધીમાં અટકાયતી પગલાં તેમજ આવતીકાલે બુથ ઉપર પોલીસ બંદોબસ્ત અને પેટ્રોલિંગ દ્વારા કાયદો વ્યવસ્થા માટે જરૂરી વ્યવસ્થા રાખવામાં આવેલ